हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज मैं करने वाला हूँ मैक्सटेक क्लैम्प डीसी एसी क्लैम्प मल्टीमीटर का टीयर डाउन वीडियो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं इसका करूँगा टीयर डाउन वीडियो। इसके साथ आती है कॉर्ड, एक थर्मामीटर और हमें एक कैरी बैग मिलता है और उसमें हमें ऑपरेशनल यूज़र मैनुअल मिलती है। तो चलिए इसका टीयर डाउन वीडियो शुरू करते हैं। इसके अंदर आती है एक ये बैटरी, पर मैंने दूसरी बैटरी इसमें लगा रखी है। चलिए मैं आज इसके मदरबोर्ड का पूरा रिव्यू देता हूँ। ये इसका हो गया मदरबोर्ड, सेम मदरबोर्ड है। इसका हो गया क्लैम्प का कनेक्शन, यहाँ से होता है क्लैम्प का कनेक्शन। अंदर इसमें कॉइल लगी हुई है जिसमें 2 आईसी लगी हुई हैं जो एसी डीसी एम्पियर मेज़रमेंट करने के लिए लगी हुई हैं। ये हो गई इसकी सेलेक्ट बटन, रेंज बटन, रियल रियल मेज़रमेंट करने के लिए, और ये हो गई डायोड चेक करने के लिए। ये हो गया हमारा होल्ड और एलईडी ऑन ऑफ बटन, और ये हो गया हमारा ट्रिगर कंट्रोलर जिससे हम अलग अलग स्विच करते हैं वोल्ट एम्पियर टेम्परेचर मेज़रमेंट करने के लिए। इसके अंदर लगा होता है कुछ ऐसा एक कॉइल। ये हमारे पॉइंट हैं यहाँ से कनेक्शन करने के लिए। जो ये कनेक्शन है क्लैम्प के थ्रू अंदर गए हैं कनेक्शन। इसके अंदर एक ये आईसी लगी होती है और इसका वायर है। ये कुछ ऐसे एडजस्टमेंट होता है और इसके थ्रू ये वायर यहाँ पर आके अटैच हो जाता है। और ऐसी एक कॉइल इसमें लगी होती है जिसमें ये सिर्फ होता है अंदर का कॉइल, बाकी मेन कॉइल यही है। ये कॉइल है मेन, सॉरी, ये कॉइल है मेन जिसके अंदर ये लगा रहता है, अटैच रहता है। इसमें लगा होता है, टच रहता है। ये इसका एलईडी हो गया। चलिए मैं आपको चला के भी दिखाता हूँ।
ये चल गया है। अब देखिए, इससे से ही एलईडी कंट्रोल होता है इस वाली बटन से। ये वाली बटन हमारी सेलेक्ट की है, ये वाली बटन हमारी रेंज की है, सेकंड नंबर वाली बटन, और थर्ड वाली बटन हमारी रियल मेज़रमेंट के लिए है, और हमारी फोर्थ वाली बटन है डायोड चेक करने के लिए। ये देखिए एलईडी का कनेक्शन कैसा है। ये हमारी यही फर्स्ट डिस्प्ले, ये हमारी रही सेकंड डिस्प्ले जो कुछ ऐसे जुड़ा हुआ है, और ये हमारे रहे जो एलईडी वायर हैं जिसमें डिस्प्ले में एलईडी जलता है, ये वायर है हमारे, ये ब्लैक और रेड, ये ब्लैक और रेड दो डिस्प्ले के वायर। ये हमारे रहे मेन बैटरी के वायर, ये हमारा रहा क्लैंप का वायर, और ये हमारा रहा थर्ड एलईडी वायर नाइट में काम करने के लिए। ये एसी डीसी एम्पियर क्लैंप मीटर है। इसके क्लैंप के थ्रू हम डीसी एम्पियर भी मेज़रमेंट कर सकते हैं, एसी एम्पियर भी मेज़रमेंट कर सकते हैं। इसका रहा मदरबोर्ड। ये सारे पार्ट्स हो गए इसके, जिसमें पार्ट्स लगे होते हैं। तो मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच टीयर डाउन वीडियो देखने के लिए।